अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप सभी तक हमारा खुलूस और प्यार भरा सलाम पहुँचे। नाजरीन इकराम, जैसा कि हमने कल के प्रोग्राम में आपको बताया था कि मौसमों ने अचानक करवटें बदली और इस तरह से अगर हम आज वादी कश्मीर की भी बात करते हैं तो कल शाम से ही वादी के कई हिस्सों में लगातार मूसलाधार बारिशें हो रही हैं, जिसके चलते कई एक जगह पर नाले जो हैं वो अपनी तुग़यानी पर आ गए हैं और इसके साथ साथ कई एक इलाके ऐसे भी हैं जहां पर सैलाबी सूरत हाल भी पैदा हो गई है। जम्मू कश्मीर के अंदर इस साल जो काफ़ी देर के बाद बारिशें हुई, इन बारिशों के बीच में मौसमों ने मिजाज कुछ ऐसे बदले हैं कि लगातार खुश्क साली के बाद अब के बाद जो बारिश हुई है इसमें मौसमों ने जो असर दिखाया उससे कई एक जगह पर सैलाबी सूरत हाल के साथ साथ फ्लड अलर्ट भी जारी कर दिया गया है। और ये फ्लड अलर्ट अभी श्रीनगर के लिए नहीं है, बल्कि ये बताए देते हैं कि सोपोर के कुछ इलाकों के लिए और कुछ दीगर इलाकों में रहने वाले लोगों के अंदर जो ये कह सकते हैं कि बस्तियों के अंदर जो पानी आ रहा था वो चाहे किसी भी वाटर बॉडी के फुल होने की वजह से आ रहा था, उसके चलते वहाँ पर एडमिनिस्ट्रेशन ने ये फैसला लिया है कि आवाम को बाखबर रखने के लिए फ्लड लाइक सिचुएशन का इसलिए अलर्ट दिया जाए ताकि लोग अलर्ट रहें और किसी भी मुश्किल वक्त में फौरी तौर पर वहां से इवैक्यूएशन हो सके या इलाकों को खाली करवाया जा सके। उसके साथ साथ नाजरीन आपको यह भी पता होना चाहिए कि जैसा कल ही हमने जिक्र किया था कि जम्मू के अंदर जो सैलाबी सूरत हाल है उसने और ज्यादा कड़ा रुख इख्तियार कर लिया। आप देख लीजिए कि नेशनल हाईवे भी लगातार 3 दिन तक बंद रहा और उस पर भी जो काम है वो चल रहा है कि किसी तरीके से पसियों को हटाया जाए। किश्तवाड़ की सड़कों की बात करें तो वहां पर भी पसियां लुढ़काई, जिसकी वजह से सड़क के बड़े हिस्से जो हैं वो डह गए। और इसके साथ साथ अगर हम सोनामर्ग सड़क के आगे जो जोजिला का बाईपास आता है तो वहां पर भी जो सूरत हाल है कुछ ठीक ठाक नजर नहीं आती है। सैलाबी सूरत हाल के हवाले से जब बात करते हैं तो सबसे बड़ी खबर जो आ रही थी वो ये कि नाला फिरोजपुरा इस वक्त अपने पूरे जोबन के ऊपर है और वहां के पानी के तेज बहाव से अब ये खतरे लाहक हो गए हैं कि जब हम माहिन की बात करते हैं, चक फिरोजपुरा की बात करते हैं, चक की बात करते हैं, तुमरहामा की बात करते हैं, श्राय की बात करते हैं, उसके साथ साथ बदरन का जो नाला इसके साथ मिलता है और फिर जो सबसे बड़ी बात है कुंजर इलाके में जो इसके साथ इलाके पड़ते हैं वहाँ पर भी बहुत ज़्यादा लोगों के अंदर खौफ व हिरास पाया जाता है और डर में है लोग कि खुदा न खास्ता अगर पानी का बहाव इसी अंदाज में रहा और बारिशें नहीं रुकी तो शायद इस नाले की वजह से बड़े नुकसानात हो सकते हैं, क्योंकि इस नाले की एक बहुत ही बुरी खसलत है कि अक्सर अपने रास्ते बदल लेता है और जिस अंदाज में बह रहा होता है वो अंदाज इसके बदल जाते हैं, जिसकी वजह से आप देख लीजिए खोर शेराबाद की बात करें, गुज़श्ता बरस भी आपने देखा होगा वहां पर अचानक सैलाबी सूरत हाल पैदा हो गई और हाजीवेरा इलाका जो है वो तकरीबन मुकम्मल डूब गया था। उसके साथ साथ अगर आप देखते हैं कि जो उसके साथ दूसरी नदियां बहती हैं वो भी आकर के इसमें मिल जाती हैं, तो नतीजे के तौर पर इन इलाकों में जो बारिशों का समा है इसने लोगों के अंदर खौफ हिरास पैदा करके रखा है। हालांकि एडमिनिस्ट्रेशन ने और अगर हम फ्लड कंट्रोल डिपार्टमेंट की बात करते हैं तो वो मुकम्मल तौर पर सतर्क हो गया है और किसी भी इम्कानी सूरत हाल से निपटने के लिए ज़िला इंतज़ामिया की बात करें, चाहे वो बारामूला ज़िला इंतज़ामिया हो, फिर अगर हम अनंतनाग ज़िले की बात करते हैं, पुलवामा शोपियान की बात करते हैं, कुलगाम की बात करते हैं और खासकर शहरी श्रीनगर की बात करते हैं जहां पर हमदानिया काली जैसा इलाका है जहां पर पहले ही पानी उबार पे आ जाता है। और साथ में आपने देखा होगा कि जो हमारी वाटर बॉडीज के अंदर इंक्रोचमेंट्स हुई उनको लेकर के एक बड़ा खदशा रहा कि कल की बारिशों के बाद अचानक मौसम ने जो करवट दिखाई और फिर मूसलाधार बारिशें शुरू हो गई, उसके साथ ही आपने देखा होगा जो वाटर बॉडीज थी लगभग फुल हो गई और उसके चलते जो हमारी सड़कें हैं कई एक जगह पर ज़ेर आब आ गई। शहरी श्रीनगर के अंदरूनी इलाकों में देखिए, बैरूनी इलाकों में देखिए या फिर सिविल लाइंस के अंदर देखिए तो कई इलाके ऐसे हैं जो ज़ेर आब आ गए और इस तरह से सड़कों का जो हाल है वो काफ़ी ज़्यादा बुरा नज़र आ रहा था। इस तरह से अब सरकार को ये दिखना होगा कि 2014 लाइक फ्लड सिचुएशन नहीं होनी चाहिए। इसके लिए जो जहलिम के बांध हैं उन पर मुकम्मल नज़र रखी जा रही है। हालांकि जो गेज है अभी वो काफ़ी ज़्यादा नीचे है। हम आपको कुछ हवा गल के शॉट्स दिखाते हैं, इलाकों के कुछ फोटोग्राफ्स दिखाते हैं जिससे आपको अंदाजा हो सकेगा कि पानी का जो दोपहर गए जब हम बात करते हैं 4-5 बजे की तो उसको देख लीजिए कि पानी की जो सतह थी वो कहां पर थी
हालांकि घबराने की कोई बात नहीं है। पूरी कोशिश की जा रही है कि अगर किसी भी इलाके में इस तरह की कोई संगीन सूरत हाल पैदा हो जाती है तो इससे निपटने के लिए इंतजामिया मुकम्मल तरीके पर तैयार है। और अवाम भी इस बार 2014 के सैलाब को लेकर के काफ़ी ज़्यादा तजुर्बा याफ्ता हो गए हैं और जानते हैं कि किन इलाकों में पानी का जो बहाव है वो पहले हो सकता है और किस अंदाज में पानी जो है वो आ सकता है। लेकिन इसमें सबसे बड़ा जो डर रहता है, जो कल सोनम लोटस जी ने कहा था कि कुछ इलाके ऐसे पहाड़ी हो सकते हैं या फिर ऐसे जंगलात के इलाके हो सकते हैं जहां पर खुदा ना खास्ता अगर बादल फटने से कहीं पर पानी के रेले आ जाते हैं तो उन रेलों से कुछ इलाके जो हैं, जैसे हम सोनावारी की बात करते हैं, ऐसे जो नशेबी इलाके हैं उनमें सैलाबी सूरत हाल पैदा हो सकती है। हालांकि बताया जाता है कि हंदवारा और लोलाब वादी के अंदर अभी कुछ पानी का जो असर है वो वैसा नहीं है और कहीं पर भी अभी ऐसी कोई तुग़यानी सूरत हाल नज़र नहीं आती है। अलबत्ता सोपोर के बारे में जो बातें बताई गई हैं उसमें ये वाज़ह कर दिया गया है कि उसमें कई एक जगहों से जो छोटे मोटे ये कह सकते हैं कि नदियाँ बहती हैं उनकी वजह से या कुछ ड्रेनेज सिस्टम्स की भी कुछ जगहों पर दिक्कत है, उनको लेकर के भी कई एक इलाकों में पानी आ सकता है, जिसको लेकर के लोगों को थोड़ा सा एहतियात बरतने की बात की गई है। चलते हैं आपको कुछ इस तरह के शॉट्स दिखाने के लिए, जैसे हम आपको थोड़ा सा विजुअल जो दिखाएंगे वो हम नाला फिरोजपुरा का आपको दिखाएंगे। आप पानी के शोर से और पानी के बहाव से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि नाला फिरोजपुरा की जो सूरत हाल है द्रंग के अंदर वो इस वक्त क्या है और उसके साथ साथ कुंजर इलाके में इसकी सूरत हाल क्या कुछ है। आइए आपको कुछ छोटी सी को पहले ये तस्वीरें आवाज़ के साथ सुनाते हैं। जी हाँ, आपने नाज़रीन देखा कि पानी का जो तेज़ बहाव है ये अपनी पूरी स्पीड के साथ चल रहा है और ऐसा लगता है कि खुदा ना खास्ता अगर बारिशों का सिलसिला इसी तरह कायम रहा तो जो नशेबी इलाके इसके साथ जुड़ते हैं, चाहे खोरशराबाद का इलाका है, हाजीविरा का इलाका है, मागाम का इलाका है और उसके साथ साथ अगर हम बदरन की बात करते हैं उसके कुछ इलाके इसमें जो हैं वो इसकी ज़द में आ सकते हैं। यहाँ से पिंजुरा की बात करते हैं, जितने भी इलाके गर्ज नाला फिरोजपुरा के आसपास पड़ते हैं इन इलाकों में लोग जो हैं काफ़ी ज़्यादा सहमे से हुए हैं और पानी का जो शोर है वो इतना ज़्यादा है कि इससे अंदाज़ा हो जाता है कि जो दरिया के मिजाज हैं वो बहुत ज़्यादा बदले बदले से हैं। और इसके साथ ही कुंजर इलाके में भी आपको बता देते हैं कि 2 बार वहाँ पर ब्रिज का नुकसान हुआ और एक बार मरतबा तो पूरा ब्रिज जो था वो पानी अपने साथ ले गया था, जैसे आपने कल जम्मू का विजुअल देखा था जिसमें पूरे ब्रिज को ही पिलर समेत ले लिया था। इसी तरह से इसके 2 साइड के पिलर्स जो थे उनको बहुत डैमेज पहुंचा था। उसके बाद उसमें डाइवर्शन बनाने की जरूरत पड़ी थी 2014 के फ्लड्स के बाद। लेकिन इस बार हम उम्मीद करेंगे कि जो इंतजामिया है उन्होंने अपनी तरह से उसमें बहुत ज़्यादा प्रोटेक्शन वॉल्स वगैरह बना करके रखे हुए हैं, ऐसी कोई सूरत हाल पेश नहीं आएगी। कई इलाके ऐसे हैं जहां पर पानी की किल्लत आ सकती है, जैसा कि कल भी मैंने अपने प्रोग्राम में आपको बताया था, क्योंकि पानियों को लेकर के अक्सर मामले ये आ जाते हैं कि जितने भी हमारे बालाई इलाके हैं जहां से हमारे
पानी के सरचश्मे हैं जहाँ से ख़ासकर पीने के पानी के लिए जो बड़ी पाइपें हैं वो जोड़ी गई हैं, वो कई जगह पर डैमेज हो सकती हैं, कई वाटर सप्लाई स्कीम्स जो हैं वो मुतासिर हो सकती हैं। इसको लेकर के लोगों को चाहिए कि वो घरों के अंदर थोड़ा पानी का ज़ख़ीरा रखें, क्योंकि ऐसी सूरत हाल के बीच में बाद में पानी का पीने का जो पानी है उसको बहाल करने में थोड़ा सरकार को वक्त लग सकता है, क्योंकि इलाके ऐसे होते हैं जहां पर पहाड़ी पगडंडियों से चल करके इन पाइप्स को दोबारा बहाल करना पड़ता है, या फिर जो उसका सरचश्मा है जहां पर पानी शुरू होता है इन पाइप्स के अंदर बड़ी स्कीमों के अंदर आने के लिए, तो वहां के लिए भी जो है अमले को पहुंचाना बड़ा डिफ़िकल्ट हो जाता है। इसलिए पीने के पानी का जो ज़ख़ीरा है, हमारी तो यही नसीहत होगी कि आप उतना रखिए कि 2-3 दिन के लिए आपका जो पीने का पानी है वो आपके घर के अंदर मौजूद हो, क्योंकि हाथ धोने के लिए या फिर दूसरी मसरूफियात के लिए जो पानी है वो आप कोई बाहर का पानी भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन पीने के पानी पर आप कोई समझौता नहीं कर सकते हैं। हाँ, हस्ब ज़रूरत अगर आपको कहीं पर लगता है कि किसी इलाके में सही मानों में पानी जो है वो आप बिल्कुल पहुंच नहीं पा रहा है, तो इसके लिए आप जो जल शक्ति डिपार्टमेंट है या PH की आप बात करें तो उनके जो कंट्रोल रूम है आप उनके साथ रब्ता कायम करके या पुलिस कंट्रोल रूम के साथ रब्ता कायम करके पानी मंगा सकते हैं पीने का। आपको कोई दिक्कत नहीं होगी, आप तक टैंकर सप्लाई पहुँच सकती है। उसके साथ साथ जो खासकर हम चरवाहे इसको जंगलों के अंदर हैं, हम उनसे भी गुजारिश करेंगे, क्योंकि हमारा जो प्रोग्राम है कई एक जगह पर जब हमारे पास मैसेज आती हैं गुरेज के इलाकों से, उसके साथ साथ धनवास इलाके से आती हैं, तोसा मैदान से आती हैं, या बाकी जो बहक हैं जहाँ पर जाकर के ये चरवाहे अपने मवेशियों को लेकर के जाते हैं या भेड़ों को लेकर के जाते हैं, ये रेवड़ चढ़ाने वाले जो लोग हैं वो ज़रा एहतियात से फ़िलहाल ये 1-2 दिन रहें और अपनी मूवमेंट्स को थोड़ा रिस्ट्रिक्ट करें। ऐसी जगहों पर ना बैठें जहाँ पर खुदा ना खास्ता आसमानी बिजली गिर सकती है या कोई इस तरह का मामला पेश आ सकता है। उनसे ये कहेंगे कि ऐसे किसी भी इलाके के बिल्कुल नज़दीक ना रहें जहां पर उनको लगता हो कि पानी का तेज़ बहाव किसी पहाड़ से आ सकता है और कोई बड़ा नुकसान उनका हो सकता है। उसके साथ साथ नाज़रीन आपको ये बात भी बताते हैं कि सैलाब की सूरत हाल को मलहूज़ नज़र रखते हुए जहां सोपोर या दीगर इलाकों में काफ़ी एहतियात बरती जा रही है, वहीं पर त्राल की अगर हम बात करते हैं, कुलगाम शुपियान की बात करते हैं या दीगर ऐसी जगहों की बात करते हैं जहां से नाला सुखनाग निकलता है जो नारवल की तरफ से होकर के निकलेगा, उसमें भी कई एक जगह पर बहाव जो है वो काफ़ी ज़्यादा तेज़ देखा गया है। और रिम्बल नाले की बात करते हैं या फिर संगम के पास जहाँ से ये पानी का संगम आपस में होता है और फिर दरियाई जहलम की तरफ बहता है, तो जहलम के आसपास रहने वाले लोगों से खासकर हमारी गुजारिश होगी, खासकर शहरी श्रीनगर के डाउनटाउन इलाके जो हैं उनसे हम गुजारिश करेंगे कि अपने बच्चों को और अपनी ख़वातीन से ये कह कर के रखें कि ये तमाशा देखने वाली चीज़ें नहीं होती हैं, खुदा न खास्ता कभी भी फिसलन हो सकती है, ऐसे में कोई भी बड़ा जानी नुकसान हो सकता है। आप देख रहे हैं KTV उर्दू कश्मीर शाहिद बुखारी के साथ। नाज़रीन बढ़ते हैं एक और मौजू की तरफ। मौजू ये है कि जहां इस वक्त जम्मू कश्मीर के अंदर पानियों की सूरत हाल काफ़ी ज़्यादा अबतर है, वहीं दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो सियासी सतह पर भी बहाव कुछ तेज़ होना शुरू हो गया है और इस तरह से सियासी जमातों ने अपने अपने बयानात देने शुरू कर दिए हैं। अल्ताफ़ बुखारी ने भी इल्ज़ाम लगाया है कि जो पार्टियां गुपकार डिक्लेरेशन की बात करती हैं, अगर वो गुपकार डिक्लेरेशन को वाज़िया करके उससे 35 और 370 को वापस ला सकती हैं तो वो सियासत की दुकान को छोड़ देंगे। यानी कि उन्होंने एक बड़ा चैलेंज इनको दे दिया है, जबकि गुपकार डिक्लेरेशन के अंदर मौजूद जमातों का मुकम्मल तरीके पर, खासकर अगर हम गुज़श्ता दिनों की बात करें, कई जमातों ने इस पर बयान दिए थे, कई जमातें खामोश थी। आज CPIM की तरफ से भी एक स्टेटमेंट आया है जिसमें उन्होंने वाज़ा कर दिया है कि मरकज़ से लेकर के जम्मू कश्मीर तक गुपकार डिक्लेरेशन और 35 और 370 के हवाले से जो 4 अगस्त को डिक्लेरेशन हुआ था वो उस पर मुकम्मल कायम दायम है और किसी भी तरी हद तक जा सकते हैं इसके लड़ने के लिए। वहीं आपको मालूम होगा कि आज PDP की तरफ से भी पहली मर्तबा जब से 4 अगस्त गुज़श्ता को उनकी सदर महबूबा मुफ्ती को गिरफ्तार किया गया, उसके बाद पहली मर्तबा ये लोग निकले और आज उन्होंने एहतजाज किया लाल चौक के अंदर, जबकि बाद में इन लीडरान को, जिनमें हमीद कोशीन भी शामिल थे, गिरफ्तार भी कुछ देर के लिए कर दिया गया। वो मुतालबा कर रहे थे कि जितने भी गिरफ्तार लोग हैं, चाहे वो लीडरान हैं या नौजवान हैं, उनको फौरी तौर पर रिहा कर दिया जाना चाहिए और वो रियासत की में दोबारा 4 अगस्त की सिचुएशन के हवाले से भी बात कर रहे थे। कुल मिलाकर के जो सियासी मंजरनामा है इसमें अब ऐसा लगता है कि जहां अपनी पार्टी ने मुकम्मल तरीके पर यह साफ कर दिया कि उनकी नज़र सिर्फ सुप्रीम कोर्ट के ऊपर है और अगर कोई यक राय बन जाती है मरकज़ के अंदर, चाहे हिज़्ब इख्तिलाफ की जमातें हैं या फिर
हिज़्ब इक़्तिदार की बात करते हैं, अगर वो लोग चाहें तो वो कभी 370 या 35A की वापसी के लिए पार्लियामेंट के अंदर कोई फैसला ले सकते हैं, लेकिन ऐसा कुछ बकौले उनके नज़र नहीं आता। जबकि यहाँ गुपकार डिक्लेरेशन के अंदर लीडरान का मानना है कि वो मजबूर कर सकते हैं मरकज़ को कि वो उनकी उस पोजीशन को वापस दें, जबकि उनका भी ये मानना है कि सुप्रीम कोर्ट का फैसला उन्हें भी कबूल होगा। हालांकि सभी लोग ये चाहते हैं कि सुप्रीम कोर्ट इस पर थोड़ा जल्दी सुनवाई करे ताकि रियासत के अंदर जो तजज़ुब है 35 से 370 को लेकर के या दीगर मामलात को लेकर के, और खासकर स्टेटहुड की अगर बात करते हैं तो स्टेटहुड हर कोई लीडर ये मानता है कि खुद वज़ीर आज़म ने वादा किया हुआ है पार्लियामेंट के अंदर कि स्टेटहुड किसी न किसी दिन जो है वो वापस दे दिया जाएगा। हालांकि तारीख कोई मुकर्रर नहीं की गई है। कुछ बीजेपी लीडरान का यह भी मानना है कि जब तक यहां पर आखिरी गोली चलती रहेगी तब तक रियासत वापस नहीं मिलेगी। जबकि वज़ीर आज़म खुद उससे एक दिन कबल ये कह सकते हैं कि लाल किले की फसील से कहते हैं कि जम्मू कश्मीर रियासत के साथ किए गए वादे पूरे किए जाएंगे, वहां पर बाज़ाब्ता तौर पर चुनाव होंगे, वहां के अपने वज़ीर आला होंगे। अब देखना यह है कि सियासी ऊंट किस करवट बैठता है, सूरत हाल कहां की तरफ जाती है और यहां पर जो कायदीन हैं वो अपनी क्या राय देते हैं। अभी ये कह सकते हैं कि फारूक अब्दुल्ला के साथ 2 बार लीडरों की मुलाकात हुई और इस तरह से नेशनल कॉन्फ्रेंस के हेडक्वार्टर पर भी एक मुलाकात हुई जिसमें अली मोहम्मद सागर ने भी एटॉनमी को लेकर के और 35 से 370 और स्टेटहुड को लेकर के कुछ बातें की। जबकि उनका यह भी मानना था कि फिलहाल कोविड-19 की वजह से जो सियासी सरगर्मियां हैं वो गांव देहात तक नहीं पहुंच सकती हैं, बड़ी रैलियां नहीं हो सकती हैं, जल्द से जुलूस नहीं हो सकते हैं। और यही लगभग सभी जमातों का मानना है और हर कोई जमात अब लंगा लंगूटा कस के अपनी मौजूदगी का एक बड़ा एहसास दिलाने की कोशिश करेगी। मरकज़ इस पर अपनी क्या कुछ राय रखेगा। जबकि अगर हम लेफ्टिनेंट गवर्नर की बात करते हैं तो उन्होंने साफ कह दिया कि वो 5 चीज़ों पर बहुत ज़्यादा जोर देंगे ताकि यहाँ की तरक्की को मुमकिन बनाया जा सके। सरकार के सामने यहाँ इस वक्त कई बड़ी चीज़ें हैं जिनको खासकर अगर हम डेवलपमेंट की बात करते हैं, जब से लॉकडाउन में थोड़ी तरमीम दी गई है, कई एक मेगा प्रोजेक्टों पर सरकार ने काम शुरू करने की बात की। और खुद अगर लेफ्टिनेंट गवर्नर की बात करें तो वो भी 2-3 अजला के अंदर गए और वहाँ पर जाकर के उन्होंने जारी तरक्याती कामों का जायज़ा भी लिया। यही उम्मीद करेंगे कि जम्मू कश्मीर के अंदर पॉलिटिकली और डेवलपमेंट के हिसाब से जो एक नया बदलाव दिखाने की कोशिश की जा रही है वो जमीनी सतह पर भी कहीं पर नजर आएगा। खासकर इन बारिशों में हम आपसे यही गुजारिश करेंगे चलते चलते कि अपना और अपनों का बहुत बहुत ख्याल रखिएगा, कोई बड़ा जानी नुकसान ना हो, इसके लिए हम दुआ करेंगे। दीजिए आज के शुमारे से हमें इजाजत। खुदा हाफिज नासिर।